अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल है। उम्मीद है खैर आफियत से होंगे। वीवर्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बलगमी खांसी के हवाले से काफ़ी अच्छा तरीका बताऊंगा। छोटे हैं बड़े हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा है, बुज़ुर्ग हैं वो ज़ाहिर है बलगमी खांसी उनके लिए ज़्यादा तकलीफ़दा मसला होता है। तो मैं एक तरीका बताता हूँ, आपने क्या करना है, जो काले भुने हुए चने हैं वो आपने इसमें इस्तेमाल करने हैं। तो कैसे इस्तेमाल करते हैं, रात को सोते वक्त आपने एक मुट्ठी काले भुने हुए चने खाकर ऊपर से एक गिलास गर्म दूध पी लेना है। बस यही इसी का तरीका है। तो इसके और भी फ़ायदे हैं, फेफड़ों में जो जमा हुआ बलगम है वो खारिज हो जाता है, खांसी में भी आराम आता है, सांस भी इससे नहीं फूलता। तो ऐसे बच्चे जो उनको चीज़ें खाने की, बाज़ारी चीज़ें खाने की आदत है, उनकी जेबें इन चनों से आप इनके जो वो काले बुने हुए चने हैं इनसे भर दें। तो इसके अलावा मौसमी अमराज से भी तहफ़्फ़ुज़ भी होता है बच्चों और बुज़ुर्गों को। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में मैं इतना सा तरीका बताना चाहता था। तो